दोस्तों टिचकुल में फिर से हार्दिक नमस्कार। तो इस वीडियो में आपको जियो का फ़ोन रिव्यू और अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। ठीक है, तो आप जानते हैं जियो फ़ोन लॉन्च हो गया है। इस वीडियो जो है अनबॉक्सिंग और रिव्यू इंडिया जस्ट टिच के तरफ से। ओके, तो ठीक है, शुरू करते हैं। जो फ़ोन आता है उसके साथ में आपको 2000 mAh की बैटरी मिलती है और ये फ़ोन आपका लाइफ ब्रांड के तहत आता है। यानी कि जो फ़ोन लॉन्च किया था वो जियो ब्रांड के तहत लॉन्च किया गया था, लेकिन आपके लाइफ ब्रांड के फ़ोन भी आने वाले हैं जो कि कुछ समय बाद में आएंगे, शायद दिवाली के आसपास आने वाले। आप देख सकते हैं यहाँ पर डुअल सिम मोबाइल है और यहाँ पर जो पहला स्लॉट है वो जियो सिम के लिए ही है। आप पहले स्लॉट में सिर्फ और सिर्फ जियो का सिम लगा पाएंगे। तो चलिए बैटरी लगाते हैं और देखते हैं क्या कुछ इसके फंक्शंस हैं और ऑन करते हैं मोबाइल को। तो देखने में बिल्कुल सिंपल मोबाइल है ये। तो चलिए इसे ऑन कर लेते हैं आप। तो कुछ टाइम ले रहा है क्योंकि ये एक फ़ीचर फ़ोन है, थोड़ा टाइम लेता है ऑन होने में, बटन को प्रेस करना पड़ता है कुछ समय के लिए। तो ये ऑन हो गया है और ऑन होते ही यहाँ पर जियो डिजिटल लाइफ लिखा हुआ आ गया है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर जो ओएस का नाम है आपको पता ही होगा, यहाँ पर इस फ़ोन में आपको काई ओएस मिलने वाला है। तो सबसे पहले आपको काई ओएस का लोगो भी इस फ़ोन में मिल जाएगा। ऑन होते ही देखिए यहाँ पर आ गया है काई ओएस। तो उसके बाद जो फ़ोन के कुछ एक फ़ीचर्स हैं मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। अभी ऑन होने में कुछ समय लग रहा है फ़ोन को। सो फ्रेंड्स, अगर आप ऐसे ही लेटेस्ट जियो के न्यूज़ चाहते हैं तो प्लीज़ अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले आपको जियो की न्यूज़ मिलती है। तो देखिए यहाँ पर जो है सिम दिखा दिया गया है ऊपर कि जियो का सिम फर्स्ट स्लॉट में है आपका। देखिए यहाँ पर जो है अब आपको लॉन्ग प्रेस करके आपका जो लॉक है वो ओपन कर लेना है और वहाँ पर देखिए ऊपर नेटवर्क भी आ गया है मोबाइल में। तो अब हम इसको देखते हैं क्या कुछ इसमें फ़ीचर्स आपको मिलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है मैं आपको जो इसके फंक्शंस दिखाने वाला हूँ वो इसकी सेटिंग दिखाने वाला हूँ कि सेटिंग में आपको कौन कौन से फ़ीचर मिल जाते हैं इस मोबाइल में। तो चलिए सेटिंग में जाते हैं और आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पर है इस मोबाइल की सेटिंग। सबसे पहले आपको नेटवर्क एंड कनेक्टिविटी मिलती है जिसमें आपको एयरप्लेन मोड मिल जाता है। उसके बाद आपको वाईफाई मिलता है, ब्लूटूथ मिलता है और नीचे आपको जो है लोकेशन का और फिर सिम मैनेजर और वॉल्टी। उसके बाद आपको इंटरनेट शेयरिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है, यानी कि जो आप थेटरिंग की वाईफाई हॉटस्पॉट की बात कर रहे थे वो भी इस मोबाइल में मिल जाता है। लेकिन ये मोबाइल आपका कुछ समय बाद लॉन्च किया जाने वाला है। जैसे ही जियो अपने जो जियो फाई डिवाइस के स्टॉक है उनको निकाल देगा उसके बाद ही ये डिवाइस आपको मिलने वाला है। उससे पहले ये डिवाइस अभी जियो लॉन्च नहीं करेगा। पहले जियो की तरफ से एक सिंपल वाला मोबाइल लॉन्च किया जा रहा है, जैसा कि आपको पता होगा। आज जो वीडियो है इतना ही। तो आप लोग जरूर से जरूर ये वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कीजिए। ओके, तो ठीक है।